जैसे रनिंग नोज हो रहा है और नाक में गले में ड्राइनेस हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में या वातज कंडीशन में बहुत अच्छा एक योग जो हम लोग नॉर्मली प्रिस्क्राइब करते हैं, दैट इज कॉल्ड त्रिकटु चूर्ण। त्रिकटु चूर्ण जो है वो 3 चीजों के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, दैट इज कॉल्ड शुंठी, मरीच और पिपली। तीनों चीजों को सम मात्रा में लेने के बाद जो चूर्ण तैयार होता है उसको हम त्रिकटु चूर्ण बोलते हैं, और इसको हम लोग शहद के साथ जनरली एडवाइज करते हैं, और ये वातज कंडीशन में बहुत अच्छा रोल प्ले करता है।